में लेके क्या घूम रहे हो उसको लेके? ये मेरा फेवरेट पार्टी स्पीकर है, आप लोगों को भी मिल सकता है। 10 इंची डबल वूफर के अंदर आपको मिल जाएगा। फेवरेट क्यों? यहाँ तो ये भी बहुत सारे हैं सर दिखाने के लिए तो बहुत सारे रखे हैं, लेकिन आज आपको दिखाऊंगा सिर्फ एक ही। ऐसा क्यों लेकिन? क्योंकि ये वाला है सबसे खतरनाक वाला। इसके अंदर आपको फ्लेम लाइट्स मिल जाती हैं, यहाँ आप देख सकते हैं लाइट्स फ्लेम पूरी पार्टी क्या? पूरा मुंह पर कंसोल मिलेगा आपको, मिक्सर कंट्रोल यहाँ पे मिल जाता है, माइक कंट्रोल, यहाँ पे वॉल्यूम कंट्रोल, इको डिले, बेस ट्रबल, एक्सट्रीम बेस मोड, एसी डीसी दोनों आप लगा सकते हो। दाम क्या इसका? 14,500 के अंदर आपको मात्र 14,500 में लाइक शेयर किया। 2 वायरलेस यूएचएफ माइक बिल्कुल फ्री मिलने वाले हैं हर एक बंदे को। बिल्कुल जी। शादी वाले सिस्टम में दे रहे हो क्या? शादी वाले सिस्टम दे देंगे और बहुत सारे सिस्टम दे देंगे। पर्दे में क्या है सर? ये सर आपको लाइक शेयर करना पड़ेगा, मुझे नंबर पे कांटेक्ट करना पड़ेगा, आपको दिखाएंगे पर्दे के पीछे कौन सा खतरनाक सिस्टम। प्राइस है क्या? बिल्कुल जी सरप्राइज है।